जय हिंद एवरीवन, सबको मेरा सलाम। आज बात करने वाले हैं बीएसएफ एचसीएम का। आप लोग टाइपिंग कहाँ से प्रैक्टिस करें, कैसे प्रैक्टिस करें, एंड कीबोर्ड या माउस की ज़रूरत नहीं है, कीबोर्ड की ज़रूरत है। सिर्फ मोबाइल से आप लोग कैसे टाइपिंग कर सकते हैं, इस टॉपिक में मैं बात करूँगा। क्या क्या खरीदना पड़ेगा आप लोगों के लिए, कितना खर्चा पड़ेगा, सब कुछ डिस्कस करूँगा। कहाँ से आप लोग टाइपिंग सीख सकते हो, कौन सी ऐप्स में, कौन सी वेबसाइट में, सब कुछ डिस्कस करूँगा। तो वीडियो में बने रहना एंड एंड तक देखना, स्किप मत करना। एंड भाई बहन को शेयर कर देना अपने फ्रेंड सर्कल में। और जो भाई बहन पहली बार मेरे चैनल पे विजिट कर रहा है वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आज मैं लेकर आया हूँ एक टाइपिंग बोर्ड, कीबोर्ड। तो ये आप लोगों को आसानी से मिल जाएगा फ्लिपकार्ट, मीशो में, कहीं पे भी आप लोग ऑफलाइन में भी मिल जाएगा। 250 रुपये लगेगा, 200 रुपये लगेगा, ठीक है। तो 200 रुपये में आप लोग एक खरीद लेना, ठीक है। फिर आप लोगों को एक OTG लेना पड़ेगा। अगर आपके फ़ोन में टाइप सी पोर्टेबल है या टाइप बी, तो ऐसा तो आप लोग को OTG लेना पड़ेगा। मैं खोल के बता रहा हूँ। OTG आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये लगभग 30 रुपीज़ में अंदर आ जाएगा, 30 से 50 रुपीज़ के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। एक कीबोर्ड हो गया, एक OTG हो गया। तो अपने फ़ोन में एक सेटिंग आता है कि OTG करके आप लोग सेटिंग में सर्च करना OTG। तो OTG जब आप लोग यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, यहाँ पे कनेक्ट करके जब सेटिंग में OTG को ऑन करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पे कीबोर्ड पे आप लोगों को यहाँ पे ब्लू टिक दिखेगा। ब्लूटूथ नहीं, ग्रीन टिक आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तब आप लोग सोच लेना कि हमारी टाइपिंग अब हम कर सकते हैं, ठीक है। फिर हम कहाँ से टाइपिंग करें, ये तो हो गया कनेक्ट करने का प्रोसेस। फिर हम कहाँ से टाइपिंग करें, टाइपिंग करने का आप लोगों को एक ऐप्स है। जो भाई बहन टाइपिंग नहीं जानता है जीरो से, तो आप उसके लिए आप लोग टाइपिंग बाबा का एक ऐप्स आता है, प्ले स्टोर में जाना, टाइपिंग बाबा, TYPING, टाइपिंग बाबा, BABA, टाइपिंग बाबा करके एक ऐप्स आता है। तो वो आप सर्च कर लेना। फिर आप लोग, मैं स्क्रीन पे दे दूंगा, तो टाइपिंग बाबा करके ऐप्स को आप लोग इंस्टॉल कर लेना अपने फ़ोन में। फिर आप लोग OTG कनेक्ट करके वो ऐप्स ओपन करना, फिर वहाँ पे टाइपिंग करना देख देख कर। 1 महीना ऐसे ही टाइपिंग करना, देखोगी आप लोग 35 का स्पीड आप लोगों को आसानी से मिल जाएगा। मैं भी वहीं पे सीखा हूँ। अभी मेरा टाइपिंग स्पीड 41 या 42 के आसपास आता है। पहले मेरा आता था 25, 26, ऐसे करके आता था टाइपिंग स्पीड। तो ये था आप लोगों का प्रोसेस कि कैसे आप लोग टाइपिंग करोगी BSF HCM एग्जामिनेशन के लिए। एंड आप लोग एक टाइपिंग प्रैक्टिस करके आप लोग पास हो सकते हो। तो तैयारी करो अच्छे से, आप लोग आज से ही खरीद लो एंड एग्जामिनेशन के लिए आप लोग टाइम दो। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।